गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स. इन आवर लास्ट लेक्चर वी स्टार्टेड चैप्टर टू विच इज इंटर स्पेसिफिक इंटरेक्शन. सो लेट्स डू ए क्विक रिकैप ऑफ व्हाट वी स्टडीड इन आवर लास्ट लेक्चर. इन आवर लास्ट लेक्चर वी स्टडीड व्हाट डू यू मीन बाय इंटर स्पेसिफिक इंटरेक्शन एंड इट्स टाइप्स. देर आर थ्री टाइप्स ऑफ इंटर स्पेसिफिक इंटरेक्शन, पॉजिटिव और बेनिफिशियल. एंड वी टेक द एग्जाम्पल ऑफ सिम्बायोसिस. एंड देन दिस इज नेगेटिव और एंटागोनिस्टिक टाइप ऑफ इंटरेक्शन इन विच द एग्जाम्पल इज पैरासिटिज्म. एंड थर्ड टाइप ऑफ इंटरेक्शन आर न्यूट्रल इंटरेक्शन हूज एग्जाम्पल इज कमेंसलिज्म. एंड देन वी स्टार्टेड इन दिस चैप्टर विद इलेबोरेशन द पैरासिटिज्म. Parasitism is a type of negative or antagonistic type of interactions in which weak attack the strong ones. It means the small one, yani ki small organism which is known as parasite, is benefited, whereas the larger partner, which is the host, is always harmed. It means weak, which is the host, attack the The weak, which is the parasite, attack the strong one, which is host. Okay, negative means the partner is harmed. Positive means the partner is benefited. Here we studied the types of parasitism which are based on the host-parasite period of relationship. On this basis, the parasitism is of two types, temporary and permanent. And if you wants to study these two types of parasitism, then go through our previous video. Now we are moving towards the next type of parasitism, which is based on the location of parasite with respect to the host. It means the location of parasite in the host. अब एक host के अंदर parasite कहां पर रहता है, on this basis this type of parasitism takes place. On the basis of location of parasite with respect to the host, there are three types of parasitism: ectoparasitism and endoparasitism. Ectoparasitism, as the name indicates, in which the parasite live outside the host body. Endoparasitism or internal parasite, as the name indicates, the parasite live inside the body of the host. Whereas now there are some organisms which shows both ectoparasitic nature and endoparasitic nature. अब इसमें क्या डिफरेंस होता है कि जो ectoparasite और endoparasitic phase आएगा उसकी morphology में, यानी कि उन दोनों phases में उस organism की morphology में difference आ जाएगा, but the same organism shows both ectoparasitic and endoparasitic nature. Now we studied all these three types of parasitism in detail. First of all, there is ectoparasitism. Ectoparasitism means, as I am telling you, that the parasite live outside the host body. On this basis, this type of parasitism is divided into three categories. In the first category, as you know, as you are seeing that I divided this ectoparasitism into three types. You can see clearly. Do not go towards this. Only these three arrows shows three categories of ectoparasitism. Now, on the basis of first category includes only those organisms which feed on the feathers, hairs and flakes of the skin of the host. Okay, yani ki sirf wahi parasite iske andar include hoenge jo host ke feathers mein, hairs mein ya skin flakes par feed karenge. इस तरह के पैरासाइट होस्ट को ज्यादा हार्म नहीं करते, सिर्फ उनमें कुछ टाइप्स की इरिटेशन या रेस्टलेसनेस क्रिएट करेंगे, जैसे कि बर्ड लाइस. ओके, नाउ देयर आर सम पैरासाइट्स विच फीड्स ऑन द लिविंग टिश्यूज ऑफ द होस्ट. अब कोई भी पैरासाइट या कोई भी ऑर्गेनिज्म हो जो किसी भी होस्ट के लिविंग टिश्यू पर फीड करेगा, इट मीन्स वो उसको कुछ कंसिडरेबल डैमेज प्रोड्यूस करेगा, यानी कि उसको होस्ट को काफी डैमेज हो जाएगा, जैसे कि स्केल माइट्स. एग्जाम्पल इज स्केल माइट्स.
Some of the parasites are sanguivorous in nature. Sanguivorous means they suck the host blood. जैसे कि हेड लाउस, बेड बग, मॉस्किटोज, ये क्या करते हैं कि ये होस्ट के बॉडी, होस्ट के ब्लड के अंदर एक एंटी कोएगुलेंट मिक्स कर देते हैं, जिसकी वजह से वो इजीली उसके ब्लड को सक करना स्टार्ट कर देते हैं। ये तो होगी इनवर्टिब्रेट्स की नेचर। जब हम वर्टिब्रेट्स की तरफ चलते हैं तो सम वर्टिब्रेट्स आर ऑल्सो सेंग्यूवोरस इन नेचर, जैसे कि पिट्रोमाइजोन, द कॉमन नेम इज सी लैम्प्रे। ये क्या करता है, जो शार्क फिश होती है उसके ब्लड को सक करता है। नेक्स्ट एग्जांपल इज हिर्यूडिनेरिया। हिर्यूडिनेरिया क्या करता है, इंडियन कैटल लीच है ये। इसकी बॉडी के अंदर मल्टी चैम्बर्ड क्रोप एक ऑर्गन होता है जिसमें वो ब्लड को स्टोर करता रहता है, ब्लड को सक करता रहेगा और अपने इस मल्टी चैम्बर्ड क्रोप के अंदर उसको स्टोर करता रहेगा, और फिर ये ब्लड उसको फॉर अबाउट 1 ईयर तक ये इस ब्लड को यूज कर सकता है, यानी कि स्टोर करके रख सकता है ये 1 साल तक इस ब्लड को अपने अंदर। अब ये तो हो गए कि इन्होंने सिर्फ ब्लड को सक किया और अपने सर्वाइवल को मेंटेन रखा, लेकिन इसके अलावा देयर आर सम पैरासाइट्स विच ट्रांसमिट जर्म्स आल्सो, जैसे कि रेड फ्लिया जो कि प्लेग को स्प्रेड करता है। तो ब्लड तो सक कर ही रहे है, लेकिन कुछ जर्म्स भी फैलाते हैं जो कि जैसे कि दिस रेड फ्लिया विच स्प्रेड्स प्लेग। अब दिस इज ऑल अबाउट एक्टोपैरासिटिज्म। नाउ वी मूव टूवर्ड्स द एंडोपैरासिटिज्म इन विच द पैरासाइट लीव इनसाइड द बॉडी ऑफ द होस्ट। ओके, अब बॉडी के अंदर रहता है वो होस्ट की, बॉडी के अंदर उसकी पोजीशन क्या है, उस पोजीशन के बेस पर कि पोजीशन ऑफ द पैरासाइट इनसाइड द होस्ट, दिस एंडोपैरासिटिज्म इज ऑफ 4 टाइप्स। फर्स्ट इज साइटोजोइक एंडोपैरासाइट्स। इट मीन्स साइटोजोइक, साइटोजोइक मीन्स जो पैरासाइट है वो होस्ट के किसी स्पेसिफिक बॉडी सेल्स के अंदर लीव करता है, यानी कि दीज लीव इनसाइड द स्पेसिफिक बॉडी सेल्स ऑफ द होस्ट। नेक्स्ट इज हिस्टोजोइक एंडोपैरासाइट्स। हिस्टो, हिस्टो मीन्स बॉडी टिश्यूज, तो हिस्टो नेम ही इंडिकेट कर रहा है बॉडी टिश्यूज, यानी कि वो पैरासाइट्स जो होस्ट के बॉडी टिश्यूज को इन्फेक्ट करे। फिर आता है गट एंडोपैरासाइट्स। गट, गट मतलब एलिमेंट्री कैनाल से रिलेटेड। तो द पैरासाइट्स विच आर फाउंड इन सम पार्ट्स ऑफ द एलिमेंट्री कैनाल आर द गट पैरासाइट्स। नेक्स्ट इज बॉडी फ्लूइड पैरासाइट्स। बॉडी फ्लूइड, अब जो पैरासाइट्स होस्ट के बॉडी फ्लूइड के अंदर रहेंगे उनको हम कहेंगे बॉडी फ्लूइड पैरासाइट्स। नाउ हम इनके एग्जांपल्स की तरफ देखते हैं। अब इन चार तरह के एंडोपैरासिटिज्म है, साइटोजोइक, हिस्टोजोइक, गट एंड बॉडी फ्लूइड पैरासाइट्स। तो हम इनके अब एग्जांपल्स देखेंगे वन बाय वन। तो फर्स्ट ऑफ ऑल साइटोजोइक एंडोपैरासाइट्स। साइटोजोइक मीन्स वो पैरासाइट्स जो होस्ट के स्पेसिफिक बॉडी सेल्स के अंदर रहते हैं, जैसे कि प्लाज्मोडियम। आप सबके लिए प्लाज्मोडियम का एग्जांपल बहुत ही कॉमन है, क्योंकि प्लाज्मोडियम आपको पता है कि मलेरिया इसकी वजह से ही होता है। तो मलेरिया जब भी होएगा तो हम कहते हैं हमारे आरबीसीज रप्चर हो गए। इट मीन्स दीज आर प्रेजेंट इन द हेप्टोसाइट्स एंड आरबीसीज ऑफ द मैन एंड कॉजेस मलेरिया। देन नेक्स्ट एग्जांपल इज पोलियो वायरस। पोलियो वायरस क्या करता है, मैन के मोटर न्यूरॉन्स के अंदर प्रेजेंट होता है और पोलियो को क्रिएट कर देगा। इट मीन्स ये मोटर न्यूरॉन्स को बिल्कुल ही पैरालाइज कर देगा, जिसकी वजह से पोलियो होएगा। थर्ड एग्जांपल इज लेशमानिया। लेशमानिया कहां पर मिलेगा, दीज आर प्रेजेंट इन द एंडोथेलियल सेल्स ऑफ द ब्लड कैपिलरीज ऑफ द विसरल ऑर्गन्स। और ये क्या क्रिएट, क्या डैमेज करे, क्या डिजीज क्रिएट करेगा, काला अजार। ओके, तो काला अजार इज कॉज्ड बाय लेशमानिया एंड लेशमानिया आर प्रेजेंट इन द एंडोथेलियल सेल्स ऑफ द ब्लड कैपिलरीज और विसरल ऑर्गन्स। नेक्स्ट इज अवर नेक्स्ट टाइप ऑफ एंडोपैरासिटिज्म इज हिस्टोजोइक एंडोपैरासाइट्स। हिस्टोजोइक एज द नेम इंडिकेट्स, बॉडी टिश्यूज, तो जो पैरासाइट होस्ट के बॉडी टिश्यूज को इन्फेक्ट करेंगे उनको हम कहेंगे हिस्टोजोइक एंडोपैरासाइट्स। अब हम इनके एग्जांपल्स देखते हैं। तो ड्रैकनक्यूलस, फर्स्ट एग्जांपल इज ड्रैकनक्यूलस। ड्रैकनक्यूलस का कॉमन नेम है गिनी वॉर्म। गिनी वॉर्म कहां पर मिलेगा,
सबक्यूटेनियस टिश्यू में प्रेजेंट है और ये गिनी वॉर्म डिजीज को प्रोड्यूस करेगा, कॉज करेगा। फिर नेक्स्ट एग्जांपल इज ट्रैकिनेला। ट्रैकिनेला कहाँ मिलेगा? स्केल्टन मसल्स में, और ये कॉज करेगा ट्राइकिनोसिस। नेक्स्ट थर्ड टाइप ऑफ एंडोपैरासिटिज्म इज गट एंडोपैरासाइट्स। गट मीन्स एलिमेंट्री केनाल। इट मीन्स द पैरासाइट्स विच आर फाउंड इन द एलिमेंट्री केनाल आर नोन एज गट एंडोपैरासाइट्स। इसके अब हम एग्जांपल्स देखते हैं तो एंटामीबा हिस्टोलिटिका। एंटामीबा हिस्टोलिटिका हमें पता है बहुत ही कॉमन एग्जांपल है, ह्यूमन बींग की स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर प्रेजेंट होते हैं एंटामीबा हिस्टोलिटिका एंड इट कॉजेज अमीबिक डाइसेंट्री। नेक्स्ट एग्जाम्पल इज टीनियस ओलियम विच इज द पोक टेप वॉर्म। ये टीनियस ओलियम ह्यूमन बींग के इंटेस्टाइन के अंदर मिलेगा और कैसे पहुंचेगा? जब भी कोई ह्यूमन बींग कोई पोर्क यानी कि पिक का मीट खाएगा तो पिक आपको पता है कि किसी भी गंद बला को खा लेता है, तो उसके अंदर टीनियस ओलियम बड़े आराम से मिलता है। तो कोई भी ह्यूमन बींग जब पोर्क जब किसी अब पोर्क तो खाते ही हैं, बट क्या होता है कि कितनी बार कि पिग जो कि इधर उधर घूम रहे होते हैं गलियों में, लोग उनको पकड़ लेते हैं और उसको बेच देते हैं, उसके मीट को बेचते हैं। तो इस तरह का मीट खाने से टीनियस ओलियम ह्यूमन बींग की इंटेस्टाइन में थ्रू फूड चला जाएगा। बट अगर कोई कुछ लोग क्या करते हैं, पिग का कल्चर करते हैं बहुत ही साफ सुथरे तरीके से, मतलब उसकी कल्चरिंग वो वेल मेंटेन हाइजेनिक कंडीशंस के अंदर करते हैं, तो इस तरह का पोर्क खाने से टीनियस ओलियम के ह्यूमन इंटेस्टाइन में जाने के चांसेस कम होते हैं। तो इट मींस अगर कोई भी ह्यूमन बीइंग पोर्क खाता है तो उसको ये बात ध्यान में रख लेनी चाहिए कि भी जो वो पोर्क खा रहा है वो किस तरह के पिक का आ रहा है। अगर वो वेल मेंटेन हाइजेनिक कंडीशन के पिक का है तो उसके अंदर इस तरह के एंडोपैरासाइट्स जाने के चांसेस कम होते हैं। अदरवाइज दिस इज वेरी कॉमन कि भी पोर्क खाने वालों के अंदर टीनियस ओलियम चला ही जाता है एंड इट कॉजेज टीनियसिस। नेक्स्ट इज एस्केरिस लुम्ब्रिकॉइड्स। दिस इज ए राउंड वॉर्म। इट इज ऑल्सो प्रेजेंट इन द इंटेस्टाइन ऑफ मैन एंड कॉज एस्केरियसिस। नेक्स्ट टाइप ऑफ एंडोपैरासाइट्स आर ब्लड बॉडी फ्लूड पैरासाइट्स। इट मीन्स दीज आर दोज पैरासाइट्स विच आर प्रेजेंट इन द बॉडी फ्लूड ऑफ द होस्ट। अब हम इसके एग्जांपल्स की तरफ जाते हैं तो फर्स्ट एग्जांपल इज ट्राइपैनोसोमा। ट्राइपैनोसोमा कहाँ पर मिलेगा? ह्यूमन बींग के सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूड के अंदर एंड इट कॉजेज स्लीपिंग सिकनेस। नेक्स्ट एग्जाम्पल इज विचरेरिया विच इज ए फिलेरियल वॉर्म। इट इज प्रेजेंट इन द लिम्फ वेसल्स ऑफ द मैन एंड कॉज एलिफेंटियसिस। नेक्स्ट एग्जाम्पल इज किस्टोसोमा विच इज अ ब्लड फ्लूड। इट इज प्रेजेंट इन द ब्लड ऑफ मैन एंड इट कॉजेज स्किस्टोसोमियसिस। ओके, नाउ आई थिंक यू कैन बेटर अंडरस्टैंड विद एंडोपैरासिटिज्म। Four categories of the endoparasitism. So next is our suborganisms. I move back with our first type of parasitism, ectoparasitism, which is divided into three categories. Endoparasitism, which is divided into four categories: cytozoic, histozoic, gut, and body fluid. नाउ थर्ड टाइप ऑफ पैरासिटिज्म ऑन द बेसिस ऑफ लोकेशन ऑफ पैरासाइट। हमने पढ़ा था अभी कि ये थर्ड कैटेगरी इस तरह के ऑर्गेनिजम्स को लेकर चलती है जिसमें दोनों तरह के पैरासिटिक नेचर होते हैं, एक्टो भी और एंडो भी। सिर्फ उनकी मॉर्फोलॉजी के अंदर, हर फेस के अंदर उसकी मॉर्फोलॉजी के अंदर डिफरेंस आता है। एग्जाम्पल इज सेक्यूलिना। सेक्यूलिना कैसा पैरासाइट है? सेक्यूलिना क्रैप के ऊपर पैरासिटिज्म शो करता है। तो अब हम पढ़ेंगे कि सेक्यूलिना कैसे एक्टोपैरासाइट और एंडोपैरासाइट टाइप का फेस दिखाता है। तो दिस इज द एग्जांपल ऑफ सेक्यूलिना। सेक्यूलिना इज ए रूट हेडेड बार्निकल। ये क्या करता है? इसका एक बहुत ही पिकुलियर फीचर है कि ये इट कॉजेज पैरासिटिक कैस्ट्रेशन। पैरासिटिक कैस्ट्रेशन क्या होता है? इट इज द रिवर्सल ऑफ सेक्स। अभी मैंने बताया आपको सेक्यूलिना क्रैब के ऊपर रहकर पैरासिटिज्म शो करेगा। तो ये क्या करेगा कि ये मेल क्रैब में
रिवर्सल ऑफ सेक्स ले आएगा, यानी कि मेल क्रैब फीमेल क्रैब में चेंज हो जाएगा और इस प्रोसेस को हम कहते हैं सेक्सुअल इम्पोटेंसी। सेक्सुअल इम्पोटेंसी का मतलब रिवर्सल ऑफ द सेक्स, और ये मेनली कौन शो करता है? सेक्युलिना की वजह से मेल क्रैब के अंदर ये पिकुलियर करेक्टरिस्टिक आती है, पैरासिटिक कैस्ट्रेशन। ओके, तो दिस इज द एग्जांपल ऑफ सेक्युलिना विच शोज बोथ एंडोपैरासिटिक एंड एक्टोपैरासिटिक नेचर। अब हम इसके दोनों फेसेस को वन बाय वन लेके चलेंगे। ये मैंने यहाँ पर जैसे दो एरो कर दिए हैं, तो फर्स्ट एरो इज फॉर द एक्टोपैरासिटिक फेस एंड सेकेंड इज फॉर द एंडोपैरासिटिक फेस। एक्टोपैरासिटिक फेस हम पहले लेके चलेंगे जो कि कंटिन्यू होएगा एंडोपैरासिटिक फेस में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल सेक्युलिना है, सेक्युलिना का जो जायगोट है, जायगोट से निकलेगा न्यूक्लियस लार्वा। न्यूक्लियस लार्वा इज कन्वर्टेड इनटू साइप्रस लार्वा। ये साइप्रस लार्वा क्या करेगा? क्रैब की बॉडी के साथ अटैच हो जाएगा। कैसे होएगा? अपने एंटीन्यूल्स की हेल्प के थ्रू ये क्रैब की बॉडी के साथ अटैच हो गया। अब ये क्रैब की बॉडी के साथ अटैच हो गया तो इसने शो किया एक्टोपैरासिटिक नेचर, यानी कि इट शोज एक्टोपैरासिटिक नेचर व्हेन इट अटैचेस विद द बॉडी ऑफ द क्रैब बाय इट्स एंटीन्यूल। और इस टाइम पर वो साइप्रस लार्वा की फॉर्म में होता है जब वो क्रैब के साथ अटैच हो जाएगा। अब हम इस साइप्रस लार्वा के साथ ही कंटिन्यू करेंगे एंडो पैरासिटिक फेस। तो दिस इज द साइप्रस लार्वा विच शोज एक्टोपैरासिटिक फेस ऑन द क्रैब। नाउ दिस साइप्रस लार्वा, अभी तो ये क्रैब के बाहर ही है क्योंकि उसने क्रैब को पकड़ा हुआ है, क्रैब की बॉडी को पकड़ा है बाय द एंटीन्यूल्स। अभी ये बॉडी के अंदर नहीं गया क्रैब की, तो ये साइप्रस लार्वा धीरे धीरे पेनिट्रेट करना शुरू कर देगा क्रैब की बॉडी के अंदर। तो जैसे ही ये क्रैब के एंटीरियर पार्ट ऑफ द गट में रीच करेगा तो ये क्या करेगा? रूट लाइक प्रोसेसेस को डिफरेंट बॉडी पार्ट्स में ग्रो करना स्टार्ट कर देगा। अब इसने रूट लाइक प्रोसेसेस क्रैब की, अब ये मान लो ये क्रैब की बॉडी है, इसके अंदर ये रूट लाइक प्रोसेसेस, क्योंकि ये गट के अंदर चला गया, बॉडी के अंदर चला गया, उसकी गट में पहुंच गया, तो ये मान लो ये गट है और इसके अंदर ये साइप्रस लार्वा है जिसने रूट लाइक प्रोसेसेस ऐसे देनी स्टार्ट कर दी। तो धीरे धीरे ये रूट लाइक प्रोसेसेस इस गट में से न्यूट्रिशन लेना स्टार्ट कर देगी। तो इट रीचेज इनटू द गट, गिव्स रूट लाइक प्रोसेसेस इन द डिफरेंट बॉडी पार्ट्स एंड ड्रॉ न्यूट्रिशन। जैसे इसको न्यूट्रिशन मिलना स्टार्ट हो जाएगा, इसकी ग्रोथ होनी स्टार्ट हो जाएगी। तो ग्रोथ होनी स्टार्ट हुई, तो ग्रोथ कहां से स्टार्ट हुई? बैकवर्ड डायरेक्शन में इसकी ग्रोथ स्टार्ट होगी। तो इट ग्रोस बैकवर्ड, इट जैसे जैसे ग्रोथ होती जाएगी, इट बिकम्स अ सॉफ्ट ओवल शेप्ड येलो कलर्ड सैक अंडर द एब्डोमन ऑफ द क्रैब। मान लो ये अगर क्रैब है, क्रैब का एब्डोमन है, तो इसके नीचे ये एब्डोमन है, यहां पर सेक्युलिना की ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगी। इट बिकम्स अ सॉफ्ट ओवल शेप्ड येलो कलर्ड सैक अंडर द एब्डोमन ऑफ द क्रैब। अब ये क्या है? नाउ इट इज फॉर्म्ड ऑफ ओनली जेनिटल ऑर्गन्स एंड रूट लाइक प्रोसेसेस। सिर्फ इसके पास जेनिटल ऑर्गन्स है और रूट लाइक प्रोसेसेस है और कुछ नहीं है। तो इन दिस वे सेक्युलिना इज एन एग्जाम्पल ऑफ दोज ऑर्गेनिजम्स विच शोज बोथ एक्टोपैरासिटिक एंड एंडोपैरासिटिक नेचर। नाउ आई थिंक यू कैन बेटर अंडरस्टैंड द सेकेंड टाइप ऑफ पैरासिटिज्म विच इज बेस्ड ऑन द लोकेशन ऑफ पैरासाइट्स विद रिस्पेक्ट टू होस्ट। इट मीन्स वो पैरासाइट्स जो कि होस्ट की बॉडी में कहां पर मिलते हैं, उनकी लोकेशन कहां पर है, ऑन दिस बेसिस द टाइप ऑफ पैरासिटिज्म टेक्स प्लेस विच इज एक्टो एंडो एंड इन एंड बोथ एक्टो एंड एंडो। आई थिंक यू कैन बेटर अंडरस्टैंड नाउ द टाइप ऑफ पैरासिटिज्म, सेकेंड टाइप ऑफ पैरासिटिज्म। दिस इज आवर सेकेंड लेक्चर फॉर द चैप्टर नंबर टू विच शोज द सेकेंड टाइप ऑफ पैरासिटिज्म। इन आवर नेक्स्ट लेक्चर वी विल स्टडी रिगार्डिंग द थर्ड टाइप ऑफ पैरासिटिज्म। ओके स्टूडेंट्स, बाय।